नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल देसी नुस्खे बेबी टिप्स पर, जहां हम आपको रोजमर्रा की समस्याओं के आसान और घरेलू समाधान बताते हैं। ठंड के मौसम में खांसी और सर्दी एक आम समस्या बन जाती है। महंगी दवाओं की जगह अगर हम घर की रसोई में उपलब्ध सामग्रियों का इस्तेमाल करें, तो ये ज्यादा असरदार और सुरक्षित होता है। आज हम बात करेंगे अमरूद के ऐसे नुस्खे के बारे में जो खांसी और गले की खराश को जड़ से खत्म करने में मदद करता है। क्या आप जानते हैं कि अमरूद सिर्फ स्वादिष्ट फल ही नहीं है, बल्कि यह औषधीय गुणों से भरपूर है। इसमें विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर मात्रा में होते हैं। अमरूद में मौजूद एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण गले के संक्रमण को दूर करने में मदद करते हैं। इसके अलावा इसमें फाइबर, पोटेशियम और मैग्नीशियम भी होते हैं, जो हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाते हैं। अमरूद का गर्म प्रभाव खांसी और सर्दी को तुरंत आराम देता है। अब हम जानेंगे इसे उपयोग करने का बेहतरीन तरीका। सबसे पहले आपको चाहिए एक ताज़ा अमरूद ले। इसे गैस पर रखकर भूनें। इसे धीरे धीरे अच्छे से भुनने के बाद प्लेट में ठंडा करें। फिर इसे काट कर इसमें काला नमक डालकर खाएं। अगर आप भुने हुए अमरूद को रात में सोने से पहले खाने पर यह गले को तुरंत आराम देगा और खांसी में राहत प्रदान करेगा। इसे आप रोज भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये था अमरूद से खांसी को ठीक करने का आसान और असरदार तरीका। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो, तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अगली बार हम आपके लिए और भी खास घरेलू नुस्खे लेकर आएंगे। धन्यवाद।